લોકડાઉન અંતર્ગત ત્રણ રાજ્યના કામદારોને વતન જવા માટે સરકાર દ્વારા વ્યવસ્થા કરવામાં આવી રહી છે, જ્યારે યુપી બિહાર અને ઝારખંડના કામદારો માટે હજુ સુધી સરકાર દ્વારા કોઈ યોગ્ય નિરાકરણ કરવામાં આવ્યું નથી, જેથી પાંડેસરા પોલીસ કોલોની વિસ્તારમાં રહેતા અંદાજે 50 જેટલા કામદારોએ મુંડન કરાવી અનોખી રીતે વિરોધ કરવાની સાથે સ્થાનિક રાજકીય નેતાઓ પર ગંભીર આક્ષેપ કર્યા હતા. લોકડાઉનને પગલે ઉદ્યોગ ધંધા બંધ થઈ જતા રોજગારી માટે સુરત આવનાર પરપ્રાંતીય કામદારોની હાલત કફોડી થઈ ગઈ છે. જો કે હાલમાં રાજસ્થાન, મધ્યપ્રદેશ અને ઓડિશાના કામદારોને વતન મોકલવાનું છેલ્લા 2 દિવસથી શરૂ થયું છે. જો કે હજુ પણ યુપી, બિહાર અને ઝારખંડના કામદારોને વતન મોકલવા માટે રાજ્ય સરકાર દ્વારા કાર્યવાહી ચાલી રહી છે. તેવા સંજોગોમાં પાંડેસરા જીઆઈડીસીમાં કામ કરતા અને પાંડેસરા પત્રકાર કોલોની વિસ્તારમાં રહેતા યુપી, બિહાર અને ઝારખંડના કામદારોમાં ભારે રોષ જોવા મળી રહ્યો છે. આ અંગે સ્થાનિક આગેવાન અને ઉદ્યોગ ધંધા બંધ રહેતા બેરોજગાર થયેલા અંદાજે 3,000થી વધુ કામદારો માટે જમવાની વ્યવસ્થા કરનાર ગુલાબસિંહ રાજપૂતે જણાવ્યું હતું કે યુપી, બિહાર અને ઝારખંડના કામદારોને વતન જવા માટે સ્થાનિક રાજકીય આગેવાનોને છેલ્લા ઘણા દિવસોથી રજૂઆત કરવામાં આવી રહી છે. પરમિશન આપવાના નામે 3-4 કલાક સુધી પરસેવો પડાવ્યા બાદ પરમિશન મળી ગઈ છે, તેમ કહી 2 દિવસ અગાઉ 2 બસમાં કામદારો જવા રવાના થયા હતા, પરંતુ તેઓને કોસંબા ખાતેથી જ પરમિશન નહીં હોવાનું કહી બંને બસ પરત મોકલી આપવામાં આવી હતી, જેથી યુપી અને ઝારખંડના કામદારોમાં ભારે રોષ જોવા મળી રહ્યો છે અને વતન જવા માટે તત્પર કામદારો પૈકી 50 લોકોએ મુંડન કરાવી અનોખો વિરોધ કર્યો હતો. પરમિશનના આધારે બસમાં બેસી વતન જવા નીકળેલા અને કોસંબાથી પરત ફરનાર યુપીવાસી કામદાર અજીતસિંહ રાજપૂતે જણાવ્યું હતું કે વતન જવા માટે ભાડું પણ નહીં હોવાથી કામદારોને ઘડિયાળ વેચી છે તો કેટલાક કામદારોએ મોબાઈલ વેચી નાખ્યા છે, જ્યારે કેટલાક કામદારોએ વતનથી પેટીએમ મારફતે ભાડું મંગાવ્યું હતું અને બસ સંચાલકોને આપ્યું હતું, પરંતુ વતન તો પહોંચ્યા નહીં અને પરમિશન આવી જશે તેની રાહમાં કોસંબામાં 2 દિવસ સુધી ખટખટતા તાપમાં અને રાત વિતાવી હતી. બીજી તરફ કોસંબાથી પરત આવ્યા તો પણ બસ સંચાલકોએ દરેક મુસાફરો પાસેથી ઉઘરાવેલું ભાડું 4,000 રૂપિયા પરત આપ્યું ન હતું. કેમેરામેન સાબિર સૈયદ સાથે બિજલ પટેલ, દિવ્યાંગ ન્યૂઝ, સુરત. જી આપકા નામ બતાએ? રાજેશ. રાજેશ, મુંડન કરવાએ ક્યું? મુંડન ઇસલિયે કરવાએ સરજી કે યુપી કી સરકાર જો હૈ उत्तर प्रदेश के आदमियों को जाने नहीं दे रहे हैं. और यहाँ पे हम पांडेसरा पुलिस कॉलोनी में रहते हैं. श्री गुलाब सिंह जी और श्री भोले शंकर मास्टर, ये दो आदमी मिल करके 31 दिन से गरीबों को खाना खिला रहे हैं. जैसा कि आप देख ही रहे हो कितनी लंबी लाइन है, 400 से 4500 आदमी हम लोग डेली, आज 35वां दिन है सर जी, खिला रहे हैं. उनके सरकार को, ये उत्तर प्रदेश की सरकार उनको उत्तर प्रदेश दे, इसके लिए हम मुंडन करा रहे हैं. हम ही नहीं, हमारे पूरे स्टाफ के सभी लोग करा रहे हैं. कितने लोगों ने मुंडन करवाया था? करीब 100 से 150 आदमी मुंडन कराए. जी आपका नाम बताएं. मेरा नाम गुलाब सिंह राजपूत है. और गुलाब सिंह, किस तरह की सेवा दी जा रही है यहाँ पर, कितने समय से? मैं यहाँ पे सर, लॉकडाउन शुरू हुआ है उसके 1-2 दिन के बाद से हम लोग शुरू किए हैं. मेरे फैक्ट्री पे खाना बनता है, वहाँ से ला करके हम लोग यहाँ शाम को 6 बजे से शुरू करते हैं और जब तक लोग रहते हैं लगभग रोज के 2,500 से 3,000 आदमी यहाँ खाना खाते हैं. अब उसके बाद 4-5 दिन से और संख्या बढ़ गई है, अब लगभग 4,000 के आसपास लोग होने लगे. आप लोगों ने मुंडन कराया क्यों, कितने लोग? हम लोग, अब ये मैं आपको भी बताना चाहता हूँ, हम लोग मुंडन इसके लिए कराए कि पिछले 15-20 दिनों से गुजरात के कुछ नेता, सूरत के कुछ सांसद महोदय और सब मिल करके लोगों के, उत्तर भारतीय समाज के लोगों को रोज कभी अपने ऑफिस में बुलाते हैं, कभी फॉर्म भराते हैं, कभी बस नक्की कराते हैं, कभी ट्रेन. प्रधानमंत्री जी हमारे उत्तर प्रदेश से आते हैं, बनारस से आते हैं. हम लोग उनसे आग्रह करते हैं कि हम आपके क्षेत्र से, हम लोग हैं यहाँ पे, आपके क्षेत्र से हम लोग यहाँ आते हैं. यहाँ पे बनारस के लेके उत्तर प्रदेश के सारे लोग हैं. प्रधानमंत्री जी यहाँ के नेताओं से कम ये तो बोले कि भाई आप 1 महीने से आप लोग अपने अपने ऑफिस पे बुला करके परिक्रमा करा रहे हो, उसके बाद फॉर्म भरा रहे हो, फॉर्म भरने के बाद बस के द्वारा यहाँ से लोगों को भेजा भी गया इनके परमिशन से, लेकिन 4 दिन के बाद 4,000 रुपया दे करके 4 दिन के बाद सबको ला कर रिटर्न यहाँ छोड़ दिया गया. उनकी स्थिति ये रही कि चाहे लोगों ने जो 4,000 दिया, किसी ने घड़ी बेचा, किसी ने मोबाइल बेचा, किसी ने अपने गाँव से पैसा मंगा के दिया. आज यहाँ से जब लोग गए, यहाँ से अपनी तपेली तपेला रूम खाली करके गए, लाके सरकार इसको ये नहीं पता है कि गरीब आदमी है, जब रूम खाली करके गए रहेंगे कहाँ, वापस खाएंगे क्या? लेकिन सरकार इनकी गरीबी के ऊपर एक मजाक बना के रख दिया है कि इनको सिर्फ मजाक के पात्र हैं. हम लोगों ने आज इसी वजह से
कि समाज के लोगों ने नक्की किया कि हम सरकार को अपने गांधी मार्ग पे चलते हुए सब लोग सिर मुंडन करा करके और कायदे से जिस तरीके से हमारा खाने का कार्यक्रम चलता है इसी तरीके से हम कार्यक्रम चालू भी रखेंगे और अपना विरोध भी दर्ज करेंगे। कितने लोग आज मुंडन करवाए? हमारे साथ में लगभग 50 से 60 लोगों ने मुंडन कराया है। क्या मांगे हैं सरकार से आगे? सरकार से ये मांग है हमारी कि जिस तरीके से उड़ीसा की सरकार ने भारत के हर स्टेट में से अपने लोगों को ट्रेन के माध्यम से बस के माध्यम से बुलाया, इसी तरीके से उत्तर प्रदेश की सरकार, बिहार, झारखंड की सरकार, गुजरात के अंदर, सूरत के अंदर जितने भी पर प्रांतीय लोग, श्रमिक लोग हैं, उनको मान सम्मान के साथ भाई चेकिंग करा के, स्क्रीनिंग करा के, उनके सारा चेकिंग करा के यहाँ से ले जाएं उत्तर प्रदेश में भी वो चेकिंग कराए, क्वारंटाइन में रखे, लेकिन कम से कम जो स्वाभिमान से जीते थे, अपने घर में रहते थे, आज रोटी के लिए लाइन लगा रहे हैं, ये भिखारी बना दिए हैं। मैं सरकार से मांग करता हूँ कि इनकी मान सम्मान बचाने की जवाबदारी हमारे उत्तर प्रदेश सरकार की है, बिहार सरकार की है, गुजरात सरकार की है।